अगर आप भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल की फ्री वाली कफ सिरप यूज कर रहे हो तो थोड़ा सावधान हो जाओ, क्योंकि अभी देखा गया है राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में जो कफ सिरप यूज होती है उससे मृत्यु हो रही है, क्योंकि इन कफ सिरप में एक ऐसा केमिकल है जिसका नाम है डाइइथाइल ग्लाइकोल, जो कि किडनी फेलियर का कारण बन रहा है और उसकी वजह से एट द एंड आदमी की मृत्यु हो जाती है। और ये सबसे ज्यादा केस देखा गया है छोटे बच्चों में। अभी फिलहाल 2 कंपनियों को अलग अलग राज्यों में बैन कर दिया है, जिसका नाम है काइसन फार्मा और कोल्ड। क्योंकि आप भी ध्यान रखना, आसपास मौसमी बीमारियां ज्यादा हो रही है, तो इस तरीके की दवाओं का यूज करने से बचे। थोड़ा पैसे लगा लेना, लेकिन अच्छी वाली खरीदना। बाकी तो सरकार से उम्मीद है कि सही से इसके पीछे जांच की जाए और जो भी जिम्मेदार है उसको दंड दिया जाए।